ये रश्मि रथी का तीसरा सर्ग का तीसरा भाग है कि भगवान सभा को छोड़ चले करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा आ मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चले उसे अपने रथ पर, रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय अब शेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल सारी धरती की मरण केवल, हे वीर तुम्ही बोलो अकाम क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वो भी कौरव को भारी है मती गई मूड की मारी है, दुर्योधन को बोधू कैसे इस रण को अवरोधू कैसे, सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर सोनित की तप्तधार भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विचरण बिल्लाएंगे बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने तो शांति नहीं जल सकती है, समरा अग्नि भी टल सकती है, पा तुझे धन्य है दुर्योधन तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा वो क्यों रण से मुख मोड़ेगा, क्या अघटनी घटना कराल तू प्रथा कुछ का प्रथम लाल, बंसूत अनादर सहता है कौरव के दल में रहता है, सरचाप उठाए 8 प्रहर पांडव से लड़ने को तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को, पर कौन दोष इसमें तेरा अब कहाँ मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे है जहाँ 5 भ्रात तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे हम मिलकर मौत मनाएंगे, कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती सम्मोद उतारेंगे सब मिलकर पांव पखारेंगे, पद प्राण भीम पहनाएगा धर्म धीर त्रोण डुलाएगा, प्रहरे पर पाठ प्रवर होंगे सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उतरा बनाएगी पांचाली पान खिलाएगी, आहा क्या दृश्य सुबह होगा आनंद चमत्कृत जग होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे असली स्वरूप में जानेंगे, कोई मणि को जब पाएगी कुंती फूली ना समाएगी, रण अनाशय रुक जाएगा कुरुराज स्वयं छुप जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा कोई न कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे तेरा सौभाग्य मनाएंगे, कुरुराज्य समर्पण करता हूँ साम्राज्य समर्पण करता हूँ, यस मुकुट मान सिंहासन ले बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तज रण रोक सके भूखा हर भावी सोख सके, सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी यह माया है जो कुछ आपने बताया है, दिनमणि से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा, जब ध्यान जन्म का धरता हूँ उन्मंद यह सोचा करता हूँ कैसी होगी वो माँ कराल नितन से शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है फर्ज भी दफनाती है, सेवती माँ दस्तक जिसको पालती उधर में रखकर जिसको जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं नागिन होगी वह नारी नहीं, हे कृष्ण आप चुप ही रहिए इस पर ना अधिक कुछ भी कहिए, सुनना न चाहते तनिक श्रवण जिस माँ ने मेरा किया जनन, वह नारी नहीं कुल पाली थी सरपड़ी परम विकराली थी, पत्थर समान उसका हे था सुच समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया, माँ का पै भी न पिया मैंने उल्टे अभिशाप लिया मैंने, वह तो यशस्विनी बनी रही सबकी भौं मुझ पर तनी रही, कन्या वह रही अपरिणिता जो कुछ बिता मुझ पर बिता, मैं जात गोत्र से दीनहीन राजाओं के सम्मुख मलिन, जब रोज अनादर पाता था क्षुद्र पुकारा जाता था, पत्थर की छाती फटी नहीं कुंती तब भी तो कटी नहीं, मैं सूत वंश में पलता था अपमान अनल में जलता था, सब देख रही थी दृश्य वृथा माँ की ममता पर हुई वृथा, छिपकर भी तो सुध ले न सकी छाया अंचल की दे न सकी, 5 तनय फूली फूली दिन रात बड़े सुख में भूली, कुंती गौरव में चूर रही मुझ पति पुत्र से दूर रही, क्या हुआ कि अब अकुलाती है किस कारण मुझे बुलाती है, क्या 5 पुत्र के हो जाने पर सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर अथवा मन के घबराने पर, नारियां सदैव हो जाती हैं बिछड़े को गले लगाती हैं, कुंती जिस भय से भरी रही तज मुझे दूर हट खड़ी रही, वह पाप अभी भी है मुझमें वह साप अभी भी है मुझमें, क्या हुआ कि वह डर जाएगा कुंती को काट न खाएगा, सहसा क्या हाल विचित्र हुआ मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ, कुंती का क्या चाहता हृदय मेरा सुख या पांडवों का जय, या अभिनंदन नूतन क्या है केशव ये परिवर्तन क्या है।
मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय जब यह समाज निठुर निर्दय, किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंग लगा करके अंचल के तले छिपा करके चुंबन से कौन मुझे भरकर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ, किसने मुझको सम्मान दिया, नृपता दे महिवान किया। अपना विकास और उद्वेग, सारे समाज को क्रुद्वेग, भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए, कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते हैं जिसे असल जीवन देने आया वो दुर्योधन, वह नई भिन्न माता से है, बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने, मुझको नव जन्म दिया उसने। है रीढ़ी कण का रोम रोम जानते हैं, सत्य सूर्य सोम तन मन धन दुर्योधन का है, ये जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव में उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुरत उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है, तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय किसको होगा, इसका प्रत्यय संसार मुझे धिक्कारेगा, मन ही मन विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विषम डंग, अर्जुन को भी होगा कलंक, सब लोग कहेंगे डरकर ही अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंधनों का जोड़ लिया। कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे, मिट्टी समान लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे हैं आर्य, कुंती के मुख से सुनकर कृपाचार्य सुन वही लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न जाते बन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली, यह बीच नदी की धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भली यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्म ध्वज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ बूंट में रस क्या है केशव, ये सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं। कुल को खाते और खोते हैं विक्रमी पुरुष, लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत में पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरपति का विजय वरण, या पाठ हाथ कर्ण मरण। हे कृष्ण यही मत मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वो नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर को अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गई मैंने, जिस तरु की छाह गई मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तोड़ सकता है धन। धरती की तू क्या विशाल, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुलपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए स्कंद पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, तो ले लूं बढ़कर उसे अपने ऊपर, कटवा दूं उसके लिए गला चाहिए मुझे और क्या भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज, लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको नहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको ना आज तक पहचाना। जीवन का मूल समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धन राशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगड़ी समृद्धियों का संचय दे दिया मित्र दुर्योधन को। तृष्णा छू न सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल दान की देव सरिता निर्मल, करतल से धरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुझ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभो। चिंता प्रभुत अत्यल्प हास, कुछ चक चिक्य कुछ क्षण विलास।
पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को, जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों के कनकाब शिखर होते कबूतरों के ही घर, मेलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में है, सेलों की फटी दरारों में है, होकर समृद्ध सुख के अधीन मानो होता नित तप छीड़ सदा किरीट, मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल नर भले बने, सुमधुर कोमल पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अंधड़ में जिए बिना वो पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझवातों में है, पीते जो वारी प्रतापों में है, सारा आकाश अयन जिनका, विस्तर भुजंग भोजन जिनका, वही फड़िबंद छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण में पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर विवध हो सकता न किसी विदु से छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अहिपास काटना है मुझको, संग्राम सिंधु लहराता हूँ, सामने पहले गहराता हूँ, रह रहकर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं। चाहता हूँ तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं कि समर में डूब मरूं। देर नहीं कीजिए केशव और शेर नहीं कीजिए केशव, धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा, पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए, वे इसे यदि जान पाएंगे सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा। पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न वे छूट पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य, हो सिद्ध समर में शीघ्र कार्य। रण में ही अब दर्शन होगा, सर में चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ में बिहरे, भूतल से दिव्य प्रकाश भरे। रण से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले है वीर सतबार धन्य, तुझसा ना मित्र कोई अनन्य। तू कुरपति का ही नहीं प्राण, नरता का भूषण महान।